हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। तो आज हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा 29 जुलाई 2022 को एक नोटिफिकेशन जारी किया गया है। तो यहाँ पे आप देखते हैं हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर टुडे डिक्लेयर द रिजल्ट ऑफ टाइपिंग स्किल टेस्ट कंडक्ट ऑन 28/5/2022 फॉर द रिक्रूटमेंट ऑफ 19 पोस्ट। जनरल अनरिजर्व्ड की 5 थी, जनरल EWS की 2 थी, और 2 मिनट जरा, OBC अनरिजर्व्ड की 2 थी, SC अनरिजर्व्ड की 7, SC BPL की 1, ST अनरिजर्व्ड की 2, क्लर्क ऑन कॉन्ट्रैक्ट बेसिस जिसका पोस्ट कोड है 839। तो वेरियस डिपार्टमेंट में निकली थी पोस्टें ऑन द बेसिस ऑफ द मेरिट रिटर्न ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट हेल्ड ऑन, ये हुआ था इसका 17/10/2021। टोटल 205 कैंडिडेट वर कॉल्ड इन 110 रेशो फॉर टाइपिंग स्किल टेस्ट विच वॉज कंडक्ट ऑन 28/5/2022। आउट ऑफ 205 कैंडिडेट में से 175 कैंडिडेट अपीयर इन द टाइपिंग स्किल टेस्ट। 175 कैंडिडेट आए थे, मतलब इसमें 30 कैंडिडेट रिमेन एबसेंट, तो 30 कैंडिडेट इसमें एबसेंट थे। आउट ऑफ 175 कैंडिडेट 145 कैंडिडेट क्वालिफाइड द टाइपिंग 145 कैंडिडेट क्वालिफाई द टाइपिंग स्किल टेस्ट इन इंग्लिश और हिंदी। फर्दर आउट ऑफ 145 कैंडिडेट में से 64 कैंडिडेट इन द रेशो ऑफ 1314 बियरिंग द फॉलोइंग रोल नंबर इन देयर रिस्पेक्टिव कैटेगरी हैव बीन प्रोविजनली शॉर्टलिस्टेड फॉर फर्दर सिलेक्शन प्रोसेस। तो यहाँ पे आप देख सकते थे फर्दर सिलेक्शन प्रोसेस इवैल्यूएशन प्रोसेस ऑन द बेसिस ऑफ द मेरिट रिटर्न ऑब्जेक्टिव टाइप स्क्रीनिंग टेस्ट। तो फ्रेंड्स, अपने रोल नंबर चेक कर लीजिए। मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ आपके लिए, थोड़ा मैं, क्योंकि ये PDF थोड़ा बड़ा। ये देख लीजिए फ्रेंड्स, आपको कोई भी टेलीग्राम और मतलब PDF डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। यहीं पे आप वीडियो को पॉज कर सकते हैं। 8390000601 से लेकर और लास्ट रोल नंबर है जो 8390645009। टोटल 64 कैंडिडेट को सिलेक्ट किया गया है। तो फ्रेंड्स देख लिया, अगर आपको नहीं दिख रहा तो अपने वीडियो को पिक्सल बढ़ा ले। वैसे तो पूरा स्क्रीन मैंने कैप्चर किया हुआ है। उसके बाद देख लीजिए 15 मार्क्स इवैल्यूएशन प्रोसेस विद द रिस्पेक्ट टू द सक्सेसफुल कैंडिडेट विल बी कंडक्ट ऑन 19 सितंबर। याद रखें फ्रेंड्स, 19 सितंबर 2022 को होएगा आपका इन द प्रीमिस ऑफ HPSSC हमीरपुर एट 10 AM। तो 10 बजे हमीरपुर बोर्ड के ऑफिस में 19 सितंबर को आपका इवैल्यूएशन प्रोसेस होएगा। क्लर्क पोस्ट कोड 839 का। तो अपने साथ जितने भी आपके एसेंशियल डॉक्यूमेंट्स है, जैसे कि आपका हिमाचली सर्टिफिकेट और आपके ऑल ओरिजिनल डॉक्यूमेंट और उनको फोटोस्टेट कॉपी और उनको मतलब सेल्फ अटेस्टेड करके जितने भी मतलब हिमाचली सर्टिफिकेट, आधार कार्ड, और जब आपने मतलब फॉर्म भरा था तो हमीरपुर बोर्ड की वेबसाइट पे जाके लॉगिन करके अपना एप्लीकेशन फॉर्म भी डाउनलोड करके वो भी साथ पे ले जाए। तो फ्रेंड्स, ये था एक नोटिफिकेशन जो हिमाचल प्रदेश स्टाफ सिलेक्शन कमीशन हमीरपुर के द्वारा आज जारी किया गया है। चैनल पर पहली बार आया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके जाए और सपोर्ट करें। मैं भी हिमाचल से हूँ, आप भी हिमाचल से। सो फ्रेंड्स, ये था एक नोटिफिकेशन। थैंक यू सो मच, हैव अ गुड डे।